नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं वीके मिश्रा और आज हम हल करेंगे टॉप सिलेक्टेड एमसीक्यूज। देखते हैं आज के इस चैलेंज में आप कितने सवालों का सही जवाब दे पाते हैं। चलिए शुरू करते हैं।
अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।